तो फ्रेंड आज मैं बना रहा हूँ बैंग बैंग चिकन। बैंग बैंग चिकन के लिए मैं लूँगा चिकन चिकन बोनलेस चिकन मैरिनेशन करे छो। अब इसको मैं फ्राई करूँगा। आप देख सकते हो फ्राई कर रहा हूँ मैं डीप फ्राइड। एक एक पीस करके फ्राई कर रहा हूँ। स्पाइसी एंड ट्रेंडी बैंग बैंग चिकन हॉट एंड स्पाइसी। उसके लिए बनाऊँगा सॉस। तो उसमें डालूँगा ऑयल, डाल रहा हूँ मैं इसमें ऑनियन चॉप चॉप ऑनियन डाल दिया। अब इसमें डालूँगा गार्लिक एंड जिंजर चॉप। अच्छे से टॉस करूँगा मैं इसको। देख सकते हो बैंग बैंग स्पाइसी एंड हॉट एंड स्पाइसी बैंग बैंग चिकन। इसके लिए मैं अब इससे डालूँगा रेड चिली पेस्ट, टमाटो सॉस, थोड़ा सा वाटर, सॉल्ट, पेपर, टमाटो सॉस और मिर्च पाउडर तो डाल के मिक्स कर दिए। अब इसमें डालूँगा थोड़ा सा मायोनीज सॉस। अब मैं डाल दिया डीप फ्राइड चिकन। इसको अच्छा से टॉस करूँगा मैं। हॉट एंड स्पाइसी बैंग बैंग चिकन, बैंग बैंग स्प्रिंग ऑनियन रेडी। अब मैं करूँगा प्लेटिंग्स। देख सकते हैं रेडी मैं बैंग बैंग चिकन। ऊपर से थोड़ा डालूँगा सेसमी सीड्स। रेडी मैं बैंग बैंग चिकन्स। ऊपर से थोड़ा सा एक बेसिल लिप्स। बस रेडी मैं बैंग बैंग चिकन्स, hot and spicy bang bang chicken. Ready and eat is the very nice taste. Please try.